हेलो एवरीवन, राधे राधे। आप सभी का स्वागत है मेरे चैनल में। आज हम आप लोगों के साथ शेयर करने वाले हैं केले का भुजिया का रेसिपी, जो कि खाने में बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट बनता है। तो चलिए आज हम उसी के रेसिपी आप लोगों के साथ शेयर करने वाले हैं। केला को हम पतला पतला धो करके काट लिए हैं। अब हम गैस पे रखेंगे कढ़ाई। कढ़ाई जब अच्छे से गर्म हो जाए तो उसमें डालेंगे सरसों का तेल। तेल को भी अच्छे से गरम होने देंगे। तेल जब हमारा अच्छे से गरम हो जाए तो उसमें 1 चम्मच डालेंगे राई। राई को अच्छे से चटकने देंगे। उसके बाद हम यहाँ जो केला कट करके रखे थे वो डाल देंगे। अच्छे से हम तेल में इसे मिक्स कर लेंगे चलाते हुए। यह रेसिपी बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट बनता है। दाल चावल के साथ इसे सर्व कर सकते हैं और ये बहुत ही ज़्यादा फायदेमंद भी है। इस तरह से हम अच्छे से मिक्स कर लिए हैं। मिक्स करके इसे हम ढक देंगे। ढक करके इसे 1 से 2 मिनट पकने देंगे। बीच-बीच में इसे हमें चलाते रहना है ताकि ये चिपके नहीं और जले नहीं। इस तरह से हम इसे चला लेंगे अच्छे से। इसी स्टेज पे हम यहाँ पे स्वाद के अनुसार नमक डाल देंगे। 1 चम्मच हल्दी पाउडर डाल करके अच्छे से मिक्स कर लेंगे। मिक्स करते हुए इसे चला लेंगे इस तरह से। अच्छे से हम चला के मिला लेंगे। वापस से हम इसे ढक देंगे। गैस के फ्लेम बिल्कुल मीडियम रखना है ताकि ये जले नहीं। अब हम इसे अच्छे से चला लेंगे इस तरह से। मिक्स करते हुए अब हम इसमें ऐड कर रहे हैं 1 चम्मच जीरा पाउडर, 1 चम्मच धनिया पाउडर, आधा छोटा चम्मच लाल मिर्च पाउडर। इसे भी हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। फ्लेम को लो कर देंगे, नहीं तो ये जल जाएगा। बिल्कुल धीमे आंच में इसे पकाना है। यहाँ पे हम लहसुन 7 से 8 कलियां को अच्छे से छील करके कूट लिए हैं, उसे ऐड कर देंगे और लहसुन को भी हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे इस तरह से। इससे फ्लेवर बहुत ही ज़्यादा अच्छा आता है भुजिया में। इस तरह से हम मिक्स कर लिए हैं। अब हम इसे 4 से 5 मिनट अच्छे से लो फ्लेम पे पकने देंगे ढक करके। पकते हुए यहाँ पे 4 से 5 मिनट हो चुका है। अब हम इसे वापस से चेक कर लेते हैं। अच्छे से हम मिक्स कर लिए हैं। ये बिल्कुल अच्छे तरीके से सिक चुका है। 1 से 2 मिनट तक और हम इसे पकाएंगे। यहाँ पे हमारा केला का टेस्टी सा भुजिया बन कर के तैयार है। आप लोगों को यह वीडियो कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर से बताइएगा और वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर से कीजिएगा और ये रेसिपी एक बार ज़रूर